لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول صدق الله مولانا العظيم محترم حاضرین آیت مبارکہ آپ کے سامنے تلاوت کی حق تعالی جل شانہ وعم نوالہ ارشاد فرما رہے ہیں انسان کو دنیا میں بھیجا گیا کوئی بکری نہیں بلی بنا کر نہیں انسان اشرف المخلوق بنا کر بھیجا گیا اور اس کے بعد اس کو چند احکام کا بھی پابند کیا گیا سارے دین کا خلاصہ اگر نکالا جائے تو وہ یہ نکلے گا اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو اللہ کے رسول کی اطاعت کرو یہی سارا دین ہے جو اللہ فرما رہے ہیں وہ کرو جو رسول اللہ فرما رہے ہیں وہ کرو دنیا بھی کامیاب آخرت بھی کامیاب جو حضور جو اللہ فرما رہے ہیں بس مرتے دم تک اس کے پابند ہو جاؤ ہاں جی صحابہ آیا کرتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے رہنمائی لیا کرتے تھے جو آپ فرماتے تھے اپنی جان سے زیادہ اس کو وہ عزیز فرماتے تھے صحابہ ایک روایت میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ وہ روایت حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے ہیں کون ہے ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ اللہ نے بڑی شان اور مقام عطا فرمایا صحابہ میں سے ہیں ان کو یہ سعادت حاصل ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے جب ہجرت فرمائی مدینہ کی طرف تو پہلے جو میزبان تھے وہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ ان کے گھر میں آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا یہ پہلے میزبان تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا شان اور کیا مقام ہے حضور ان کے گھر میں آ کر کے یہ روایت کرتے ہیں کیا فرماتے ہیں ہم بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک شخص آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں اور آ کر عرض کیا اے اللہ کے نبی اعذنی و اوجس آپ مجھے نصیحت فرمائیے اور ساتھ ایک چیز کا اور خیال فرمائیے کہ نصیحت مختصر ہونی چاہیے اعذنی و اوجس مختصر نصیحت فرمائیے مجھے کیا کرنا چاہیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنو میری بات مختصر نصیحت یہی ہے تین چیزوں کو اپنی زندگی میں لازم پکڑ لو ان کا خلاف نہ کرنا مقصد یہی ہو گیا کامیاب ہو جاؤ وہ کون سی تین مختصر نصیحتیں ہیں پہلا جملہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا وہ جملہ یہ ارشاد فرمایا ہمارا اذا قمت فی صلاتک اذا قمت فی صلاتک فصلی صلات مودع جب تو نماز کے لیے کھڑا ہوا کرنا تو ایسے نماز پڑھا کر جیسے یہ الوداع کہنے والے کی نماز ہے
यानी दुनिया से जाने वाले की नमाज है, यूं समझा कर कि ये मेरी आखिरी नमाज है, इसके बाद वक्त ही नहीं मिलना, मैंने अल्लाह के पास पहुंच जाना है। तो आखिरी नमाज समझ कर हर नमाज पढ़ा कर, ये पहली नसीहत मुख्तसर। अब आप बतलाइए पहली नसीहत क्या फरमाई, मुख्तसर अपनी जिंदगी हर नमाज को अपनी जिंदगी की आखिरी नमाज समझ कर पढ़ा कर, पहले वो नसीहत है असल। दूसरी नसीहत मेरी ये जहन में रखना, दूसरी बात ये, कभी जिंदगी में ऐसी बात न करना कि कल को तुझे माजरत करनी पड़े। ला तकल्लम बिकलामिन तक्तदिरु मिन्हु गदन, कभी ऐसी कलाम न करना, ऐसी बात न करना कि उस बात से तुझे कल को माजरत करनी, और मेरे से गलती होगी गलत बातों से, ये बात भी ना करना। और तीसरी बात ये भी जरा अपने जहन नशीन कर लेना, वो क्या है, वो ये है कि जिंदगी में किसी से उम्मीद ना लगाना। मुख्तसर नसीहत, तीन नसीहतें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सवाल भी यही था कि मुख्तसर नसीहतें फरमाए, जवाब भी वैसा ही मिला, मुख्तसर नसीहतें फरमा दी, तीन नसीहतें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन, अल्लाह ताला की अनगिनत रहमतें नाजिल हों इन पर, इनकी जिंदगी को देखा जाए, ये बड़ी मुख्तसर बात को पसंद फरमाते थे, क्योंकि वो हमारी तरह मजे लेने वाले नहीं थे, खाली सुनने वाले नहीं थे, मजे ले लिए, दो चार मीठी रंगीन बातें सुन ली, बात खत्म, लंबी लंबी तकरीरें हो रही हैं जी, शेरी हो रहे हैं, शायरी हो रही है, फना हो रहा है, ये हो रहा है, दो दो घंटे की मुख्तसर बात, ऐसी बात जिसके ऊपर हम फौरी तौर पर अमल करना शुरू कर दें और हमारी आखिरत में हमें कामयाबी हासिल हो, बस इतनी बात, अमल करने वाली बात बता दें। ये था सहाबा का मामूल, इस चीज को पसंद फरमाते, हमारी तरह नहीं बैठे हैं, दो दो घंटे की तकरीरें हैं, मजे ले रहे हैं, शेर हो रही है, शायरी हो रही है, नारे लग रहे हैं, चले, ऐसा नहीं होता था। मुख्तसर अमल करने वाली बात जिसको जिंदगी का हिस्सा बना लिया जाए, फौरी तौर पर अमल शुरू कर दिया जाए, ये मामूल था सहाबा के हाँ, वही हुआ, सवाल भी ऐसा ही हुआ, जवाब भी ऐसा ही मिला। ओ कमा कौल अलैहि सलातु वस्सलाम, पहली नसीहत क्या फरमाई हुजूर सल्लम ने, इज़ा कुंत फी सलातिक, जब तू नमाज के लिए खड़ा हुआ कर, फसल्ली सलात मुवद्दिइन, तो तू उसको अपनी अलविदाई यानी आखिरी नमाज समझ कर पढ़ा कर, ये मेरी आखिरी नमाज है, ये जुमे की नमाज मैं अभी पढ़ने लगा हूं, इसके बाद असर का टाइम, असर की नमाज पता नहीं मिलती है, नहीं मिलती, ये आखिरी नमाज। अब आप बतलाइए, एक आदमी को पता है अभी मुझे आधे घंटे बाद फांसी लग जानी है, मुझे इन्होंने मार देना है, कत्ल कर देना, मैंने मर जाना है, मैं जा रहा हूं, ये जो मेरी नमाज है ये आखिरी नमाज है, कैसे नमाज पढ़ेगा, क्या उसकी तवज्जो होगी, अभी पता नहीं वो दुकान खुली है नहीं खुली है, अभी मैंने उधर नहीं जाना है, पता नहीं कोरोना है, ग्राहक भी आ रहे हैं नहीं आ रहे, पता नहीं क्या सूरत हाल है, टैक्स के मामला क्या है, फिलहाल मामला क्या है, ये मामला तवज्जो जाएगी, उसको पता है मैंने मर जाना है 15 मिनट बाद, आधे घंटे बाद मैं जा रहा हूँ, भाई मेरी आखिरी नमाज है, यकीन है इस बात का, कैसे नमाज पढ़ेगा, पूरी एक सुई अल्लाह की तरफ, पूरी तवज्जो, पूरी आजी, पूरा खुशू, पूरा खुजू, खुशू और खुजू वाली पूरी अल्लाह की तरफ तवज्जो करके, न दाएं न बाएं, ना इधर ना उधर, यही तवज्जो नहीं, ऐसी नमाज होगी, हुजूर फरमाने ऐसी ही नमाज पढ़ा कर।
और ये बात भी यूं समझें कि वैसे ही कोई बात नहीं फरमा दी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हकीकत भी यही है, कोई पता नहीं। हुजूर फरमा रहे हैं मैं दाएं तरफ सलाम फेरता हूं, मुझे यकीन नहीं होता मैं दूसरी तरफ भी सलाम फेर सकता हूं या नहीं फेर सकता, पहले मेरी रूह परवाज कर जाए, मुझे कोई पता नहीं। समझे? अब तो वैसे भी ऐसे ऐसे हादसात, ऐसी ऐसी बीमारियां, ऐसी ऐसी वबाएं, ऐसे ऐसे मामला आए, अच्छे बंदे चलते फिरते बंदे थोड़ी देर बाद खबर आती है अल्लाह के पास पहुंच गए, खत्म, बात ही खत्म। मैंने किया था ये DHA में बड़े जुड़े हुए थे, मसले वगैरह पूछते आना जाना भी था, तो मुझे कहते थे मैं अभी चेक कराता हूँ अपना डॉक्टर को, जब चेकअप करवाता हूँ तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई दुनिया की बीमारी नहीं है जो मुझे रुको, क्योंकि मैं ये करता हूँ फजर के बाद खाना और बिल्कुल सादा खाना, असर के बाद खाना दूध खजूरें इस तरह दलिए इस तरह की चीजें खाता हूँ, ये लटरा पटरा चटा अल्हम्दुलिल्लाह वॉक को नहीं करता और असर के बाद खाना, उसके बाद मैं नहीं खाता, रात को दूध चुकी है खाना, तो मेरी ऐसी सेहत है कोई बीमारी ही नहीं। समझे? बीच में कॉल आई उनके साथ दुआ कर रहा कोरोना हो गया, फिर कॉल ही नहीं आई, मैंने 10-15 दिन 20 दिन महीना की बड़ी कॉल है आपकी कॉल है अल्लाह खैर करे, कॉल जो की बेटे जो खड़ी वो तो अल्लाह के पास पहुंच गए हैं, कोई बीमारी नहीं कोई परेशानी नहीं, सोच नहीं सकता था लेकिन पहुंच गए। तो हमें कौन यकीन से कह सकता है कि मैं असर की नमाज पढ़ूंगा, हो सकता है पढ़ ले हो सकता है ना पढ़े, हो सकता है मैं पढ़ लू आप ना, हो सकता किसी का कुछ पता नहीं, वो यकीन से कह सकते हैं तो ये बात गलत नहीं, हो सकता है कोई हादसा कोई एक्सीडेंट कोई वबा कोई बीमारी कुछ भी हो सकता है। तो हुजूर फरमाते हैं ऐसी नमाज और ऐसे नमाज पढ़ो गोया ये तुम्हारी आखिरी नमाज है, इसके बाद तुम्हें मौका नहीं मिलेगा, बस हर नमाज को अपनी आखिरी नमाज समझकर पढ़ो। ये पहली नसीहत फरमाई किसने? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूरी तवज्जो पूरी एक सुई। समझे? आप कोई नमाज ही ना पढ़े या जमात के साथ नमाज ना पढ़े, समझे ये कितनी बुरी बात है, तवज्जो ना हो और नमाज पढ़े, समझे ये भी नमाज कबूलियत वाली नमाज नहीं है, वो जो नमाज ही नहीं पढ़ता। मुझे याद है हजरत मौलाना अब्दुल मान साहब शफी रहमतुल्लाह अलैह दादा जी 40-50 साल जामे शफिया में जुमे का बयान फरमाते रहे, साल हर साल दस के कुरान की तरतीब देगी जामे शफिया में हजरत की, तो हजरत ये रिवायत कसरत से बयान फरमाते थे, फरमाते थे कि ये सुनो ना जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, जो शख्स कि जिसको कोई उजर नहीं है, ये मिश्कात शरीफ और सहर सित्ता में रिवायत मौजूद है, वो मस्जिद में जमात के साथ नमाज पढ़ने के लिए नहीं आता, हालांकि कोई उजर भी नहीं है ऐसा, वो जमात के साथ नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में नहीं आता। हुजूर फरमाते हैं मेरा जी चाहता है मैं जंगल में जाऊं लकड़ियां इकट्ठी करूं और इन लोगों के घरों को आग लगा दूं, मुझे अगर बच्चों और औरतों का ख्याल ना हो मैं इन लोगों के घरों को आग लगा दूं जो मस्जिद में जमात के साथ नमाज पढ़ने लगा। अगला जुमला हजरत का ये होता है, जो नमाज ही नहीं पढ़ते उससे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी तकलीफ पहुंचती होगी, हर हफ्ते उम्मत के अमाल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश किए जाते हैं, ये तो हदीस में आता है, तो जब ये पेश होता होगा कि ये तो नमाज ही नहीं पढ़ता, जमात के साथ ना पढ़ने पर कितनी तकलीफ हो रही है, फरमा रहे हैं मेरा जी चाहता है, मेरा जी चाहता है मैं इनके घरों को आग लगा दूं, और जो नमाज ही नहीं पढ़ता होगा उससे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी तकलीफ होती होगी।
और हम सबब बन गए हुजूर को तकलीफ पहुंचाने का, हुजूर के कलेजे को छलनी करें हम, ये कितनी तकलीफ और परेशानी वाली बात है। हुजूर को यहां तक ताकीद फरमा रहे हैं, ये जो मैंने भी हदीस पढ़ी, नमाज और पूरी एक सुई वाली नमाज, तो तसव्वुर ही नहीं है नमाज नहीं पढ़नी या जमात के साथ नहीं पढ़नी। इसलिए नमाज पूरा इंतजाम जमात के साथ और पूरी यकसुई के साथ नमाज। दूसरी नसीहत जो फरमाई वो क्या फरमाया, ला तकल्लम बिकलाम तक्तबिरु मिन्हु गदन, ऐसी कलाम और ऐसी बात न करना जो सबके कलेजों में आग लगा दे। समझे, कल को माजरत करते फिरो, कल को कोई उसे बोले मेरा मतलब ये था, मेरा मकसद ही वो नहीं था, मेरा मकसद ये था, और अगला पता नहीं माजरत को बोल करता है या नहीं करता, तुमने लोगों को तकलीफ पहुंचाई है और कल को शुरू होगी और माजरत करने के लिए, तो क्यों ऐसी बात की थी जिससे दूसरे के कलेजे को तकलीफ पहुंची। तो ऐसी बात ही ना करो, कल को तुम्हें माजरत करनी पड़े। और इसीलिए उर्दू में बड़ा खूबसूरत जुमला बोला जाता है, पहले तोलो फिर बोलो, कि मैं क्या बोलने लगा, पहले तोलो उसके बाद बोलो। ये नहीं है कि आंखें बंद करके एक मशीन की तरह जुबान चली जा रही है, चले जो मुझे आ रहा है बोली जा रहे बोली जा रहे। समझे, हजरत अली करमल्लाहु वजहहु का एक शेर है अरबी में, बड़ा खूबसूरत शेर है, हमारा जराहत सीना ने लहल दिया वो ना जरा लिसान, नेज़े से जो जख्म लगते हैं ना वो एक ना एक दिन भर जाते हैं, जख्म ठीक हो जाता है, तब दवाई लगाओगे कुछ वक्त गुजरेगा जख्म ठीक हो जाएगा, लेकिन ये जो जुबान वाले जख्म है ये नहीं करते। इसलिए जुबान को जरा फरमाते हैं, जुबान को जरा सोच समझ कर इस्तेमाल करो, ये नहीं कि जो मुंह में आया वो बोलते रहे। अगली रिवायत जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आ रही है, फरमाते हैं ये वो जुबान है जो इंसान को जहन्नम के निचले घरों में जाकर गिराती है, इसको कंट्रोल कर। जो आया बोलते रहे, किसी को तकलीफ पहुंचाई, किसी की गइबत कर रहे हो, किसी को गालियां दे रहे हो, कोई झूठ बोल रहे हो, कोई बहतान बांध रहे हो, समझे गलत बातें कर रहे हो, धोखे दे रहे हो, इसी जुबान के लिए यही जहन्नम में गिराने वाले, यही जहन्नम में। इसी से कलमा भी पढ़ सकते हो, अल्लाह का जिक्र भी कर सकते हो। इसलिए इसलिए ऐसी बात ना करो जिससे दूसरों को तकलीफ पहुंचे। करनी है तो कोई खैर वाली बात करो, हुजूर फरमाते हैं वरना खामोश रहो। मन समाता न जा, जो खामोश रहा वो कामयाब हो गया। फिर फरमाते हैं खामोश रहने से बेहतर है अच्छी बात करो, और गंदी बात करने से, गलत बात करने से बेहतर है खामोश रहो, और खामोश रहने से बेहतर है अच्छी बात। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम, क्योंकि यही जुबान तुम्हें दुनिया में भी जलील करती है और आखिरत में भी तबाह कर देती है, जहन्नम के गढ़ों के अंदर जाकर भी रहती है, यही वही जुबान। इसलिए दूसरी नसीहत क्या फरमाई, जुबान का सही इस्तेमाल करो, कोई ऐसी कलाम न करो जिससे कल को तुम्हें परेशानी उठानी पड़े। बाज़े उलमा ने इस रिवायत की कुछ वजाहत इस तरह फरमाई है कि कल से मुराद ये है, जुबान से ऐसी बात ना करो कि कल को मरने के बाद जब तुम उठोगे फिर उसके बाद तुम्हें इन बातों की वजह से कोई परेशानी का सामना करना पड़े। कल अल्लाह के सामने भी तो पेश होना है, और एक एक बात लिखी जा रही है। क्या है सूरह कौफ के अंदर, मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, 26वां पारा। समझे क्या फरमाते हैं, अल्लाह फरमाते हैं जो बात तुम्हारे मुंह से निकल रही है
खुलासा क्या, कैमरे फिट हैं, एक एक चीज नोट की जा रही है, इधर भी फरिश्ता बैठा हुआ है, इधर भी फरिश्ता बैठा हुआ है, अच्छी बात है बुरी बात है, एक एक बात माँ या चीजों में कॉमलिंग जो बात भी तुम्हारी जुबान फेंक रही है, इल्ला लदैहि रकीबन, उस पर रकीब एक निगरान बैठा हुआ है जो उसको देख रहा, वो पूरी ताक लगाकर समझो कैमरे लगाकर बैठा हुआ है, एक एक बात लिखी जा रही है, इसलिए पहले तोलो फिर बोलो। वैसे ही नहीं, मेरे परदादा बानी जामिया शफिया मुफ्ती मोहम्मद हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनके मैं खुसूर पढ़ रहा था, हजरत फरमाते थे कि जब हजरत का इंतकाल होने लगा, बीमार हुए, अपने एक एक मुताल्लिक जिसके साथ भी ताल्लुक जितने हजार सबको खुतूत लिखे, वो दोनों खुतूत वाला था, पाकिस्तान बनने के बाद 61 में तो हजरत का इंतकाल हो गया। अच्छा, वो खुतूत लिखे, और खुतूत क्या लिखे, खुदा का वास्ता, खुदा के लिए अल्लाह का वास्ता देता हूँ, मैं बड़ा कमजोर रहा, आप लोगों के हकूक अदा नहीं कर सका, मुझे खुदा के लिए माफ कर देना, मेरी जुबान से आपकी शान के खिलाफ कोई भी बात निकली हो, मैं बड़ा कमजोर रहा, मैं अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर सका, खुदा के लिए मुझे माफ कर देना, खुदा के लिए माफ कर देना, याद हो या याद ना हो, हर जानने वाले को खत लिखा, फरमाया बेटा माफी मांगना बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन इसकी वजह से जो आखिरत में पकड़ और आजाब होगा वो ना काबिले बर्दाश्त, ये फिर काबिले बर्दाश्त, सब साथियों से माफी मांग, देखो गीबत निकल गई हो, तो गलत बात होती हो, किसी को इस जुबान से हमने तकलीफ पहुंचाई होगी। और दादाजी आलि रहमत फरमाते थे, मुझे भी यही नसीहत फरमाई कि बेटा सबसे माफी मांगते रहा करो, तो ये न समझना मैंने जब कुछ किया ही नहीं तो माफी किसी चीज की, हमारे लगे नहीं, मेरी नजर में बड़े तकड़े वाले अल्लाह वाले बंदे थे, किसी के बारे में बुरा सोचना भी बुरा, बुरा कहना तो बात की बात है, बुरा सोच, चलो कभी कभी ख्याल आ ही जाता है माफी मांगने में कोई हरज है, लिहाजा हजरत ने सब हजरात से माफी मांगी, और अब तो मैं समझता हूँ। और दादाजी आले रहमत के छोटे भाई कोई फरमाया करते हैं, अब तो ये देखें मोबाइल का दौर है, नेट का दौर है, अब क्या मुश्किल है, अब आप एक मैसेज लिखें, एक क्लिक करें, आपके सारे साथियों को कौन देगा, खुदा के लिए अगर वो कमी पेशी हो तो मुझे माफ कर देना। ऐसी बड़ी बड़ी शख्सियात के बारे में हम देखते हैं कि उनके व्हाट्सएप उनके मैसेजेस हमें आ रहे हैं, सब साथियों को आ रही है, अल्लाह के लिए अगर कोई कमी पेशी हो तो मुफ्ती हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह की निशानी ना, और वो माफिया मांग रहे हैं, क्यों, उनके लिए छोटी बात है, हमें हुजूर से यही सब मिलता है, जब हुजूर ने अपने आप को पेश कर दिया, हालांकि मासूम थे, वहां तो गलती हो ही नहीं सकती थी, सिर्फ हमें सबक देने के लिए मस्जिद नबी ने अपने आप को पेश कर दिया सहाबा के सामने, खुदा के लिए अगर कोई कमी बेशी होगी हो इस दुनिया के अंदर ही माफ साफ कर दे, इस दुनिया के अंदर ही साफ कर दे, हुजूर ने हमें, आप और मैं किस हिसाब में है, इसलिए अव्वल तो ऐसी बात ही ना की जाए, समझे, और उसके बाद उसके बावजूद जैसे हमारे मशाइख का मामूल रहा कि फिर भी माजरत करते रहे, मरने से पहले तौबा और माफी वाला मामला चलता रहा, हमें भी जाहिर है हमारे लिए तो ये अजरात नमूना है, इसी को पकड़ना चाहिए। तीसरी बात जो हुजूर ने फरमाई, किसी से उम्मीद ना कर, जो कुछ अल्लाह ने लोगों को दिया है उनके ऊपर नजर ना रखना, उनसे उम्मीद ना रखना कि ये मुझे भी कुछ देगा, ये काम ना करना। हमारे परदादा जी के एक मुरीद थे, डॉक्टर साहब खलीफा भी थे, बड़े नेक शख्सियत थे, एक बात बड़ी फरमाया करते थे अपने मुरीदीन को, मेरी बात याद रखना, कभी जिंदगी में ऐसे ना करना, जरूरी हो कभी ऐसे मानना किसी से, तो हदीस है
किसी से उम्मीद ना रखना, जो अल्लाह ने दिया है वो उसके लिए है, तुम अपनी नजर और उम्मीद उधर न रखना, क्योंकि जितनी परेशानियां होती हैं वो इसी बिना पर होती है कि हमें उम्मीद है। मुझे बीवी से उम्मीद है, बीवी ये करेगी ये करेगी, ये कल वो नहीं होती मैं परेशान हो जाता। मुझे भाई से उम्मीद है, मुझे चचा से उम्मीद है, मुझे भतीजों से उम्मीद है, मुझे बच्चों से उम्मीद है। उम्मीद लगाकर मैं बैठ गया, कल को अगर वो मेरी उम्मीद के पूरे नहीं उतरे मुझे बड़ी तकलीफ होगी, बड़ी परेशानी होगी। इसीलिए यही जुमला बोलते हैं ना, मुझे तुझसे ये उम्मीद नहीं थी, इसका मतलब मैंने उम्मीद लगाई नहीं थी, तो हुजूर फरमा रहे उम्मीद ही नहीं लगाओ ताकि कल को परेशानी ना हो। ये हुजूर फरमा रहे हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत फरमाई है उम्मीद ना लगाना। हमारे वो एक जाने शख्सियत उस्ताद बड़े अच्छा पढ़ाते, बहुत बड़ी शख्सियत थे, वो मानने लगे कि मुफ्ती तकी साहब का मुलाकातों में नाली या शेख उल इस्लाम जो है उन्होंने मुझे बुलाया कि आखिर इलाज हो हमारे मदरसे में आकर पढ़ो। खैर मैंने बड़े मशवरे सारी तरतीबें बनाई, मैं कह चलो उधर चल रहा हूँ, अगर शेख उल इस्लाम बुला रहे हैं बहुत बड़ी शख्सियत। कहने लगे जब मैं आने लगा ना तो एक जुमला हजरत ने इशारा फरमाया था, मेरी एक बार कोशिश करो मेरे ऊपर कोई उम्मीद ना रखना, आवाज वगैरह बैठो समझे। तो ये हजरत ने फरमाया और मैं अगरचे उसके बाद हजरत की इतनी तवज्जोहात, हजरत के इतने मेरे ऊपर से उजार और इतना ख्याल रखा कि मैं बयान नहीं कर सकता, लेकिन पहला और आखिरी जुमला यही फरमाया मेरे से तुम उम्मीद ना कि कल को तुम उम्मीदें बांध कर आ जाओ, वो एक उम्मीद भी पूरी ना हो तो मुझे वैसे ही बुलानी है, अगर आपने आना है आ जाओ आपकी मर्जी है, लेकिन मेरे से कोई उम्मीद ना रखना, क्योंकि ये जो परेशानियां दुनिया के अंदर हो रही है ये किसी बिना पर हो रही है कि हमने उम्मीदें लगाई नहीं है, आपने उम्मीद नहीं लगानी। हम अपने हुक्मरानों से भी उम्मीद बांध लेते हैं, फिर हुक्मरानों से ये देखो हमने तो ये भी उम्मीद लगाई थी ये भी होगा ये भी होगा ये भी होगा, कुछ नहीं होगा। मेरे पेट में अगर दर्द है तो मेरे ही पेट में दर्द है, वो आपके पेट में दर्द नहीं होगा तो मेरे ही पेट में दर्द है। मैं अकेला आया था और मैं अकेला ही इस दुनिया से चला जाऊंगा, किसी से उम्मीद न लगाना, मेरे साथ मेरी कब्र में कोई और नहीं जाएगा, मैंने अकेला ही जाना है, आया भी अकेला था मैंने जाना भी अकेला ही है। इशारा फरमा दिया कि किसी से उम्मीद न लगाना। ये सवाल जो सहाबी की तरफ से हुआ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अगर हम इसे अरबी में लिखे ना तो शायद एक सतर के अंदर ये जवाब पूरी जिंदगी का खुलासा, पूरी जिंदगी का खुलासा जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसा सवाल मुख्तसर जवाब दीजिए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ही मुख्तसर जवाब दिया। मैं आखिर में दोबारा उन नसीहतों का तकरार कर लेता हूँ ताकि वो हमें अच्छे तरीके से हमारे दिल के अंदर महसूस हो जाए और हम उसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लें। पहली नसीहत क्या फरमाई थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इज़ा कुमत फी सलातिक, जब तू अपनी नमाज में खड़ा हुआ कर तो फसल्लि सलाता मुवद्दिइन, तो ऐसी नमाज पढ़ा कर जैसे अलविदा कहने वाला, यानी अलविदाई नमाज आखिरी नमाज समझ कर पढ़ा कर, समझे। और मैंने आपके सामने अर्ज किया, हकीकत भी यही है। और दूसरा मुझे एक बात लाइए कि ये नमाज तो हमने पढ़नी पढ़नी है, बिलखुसूस जब हम इमाम के पीछे नमाज पढ़ेंगे, अगर मैं 7 मिनट में नमाज पढ़ा रहा हूँ 8 मिनट में, आप 3 मिनट बाद जा सकते हैं वापस, नमाजें नहीं होगी, तो जितनी नमाज होगी उतनी ही पढ़नी है ना, पहले तो जा ही सकते, तो क्यों ना फिर हम इस नमाज को कीमती बनाए। नमाज का फायदा भी तो कोई होना चाहिए, ये ना हो कि टाइम तो उतना ही लगना है और नमाज का फायदा तो अभी ना मिले। और भाई इससे अगर कुछ लेना चाह रहे हो ना नमाज से, कि नमाज से हमें थोड़ा फायदा भी लेना है, ये दौलत हमें मिल भी जाए, तो फिर अल्लाह की तरफ तो होगा
टाइम होता नहीं है, आप इमाम से पहले सलाम नहीं दे सकते, आपने इमाम के साथ ही सलाम फेरना है। लिहाजा हुजूर क्या फरमाए, बस अपनी तवज्जो अल्लाह की तरफ कर लो पूरी यकसुई के साथ, ये समझ कर कि ये मेरी आखिरी नमाज है, ये पढ़ो। टाइम तो उतना ही लगना, टाइम में तो फर्क नहीं पड़ेगा। ये पहली नसीहत हुजूर ने फरमाई। और दूसरी नसीहत क्या फरमाई, कभी ऐसी बात न करना समझे जिससे कल को माजरत करनी पड़े दुनिया में या आखिरत, कल को परेशानी उठानी पड़े। यही हमने बता रखी ना, इस तरीके से दुनिया में जितने भी हमारे लड़ाई झगड़े और फसाद हैं वो सारे खत्म हो जाएंगे। यही खुलासा निकल आया ना, भैया मैं कोई गलत बात ही नहीं करूंगा, आपको गलत बात ही नहीं करेंगे, तुम्हारी लड़ाई होगी, हमारा झगड़ा होगा, फसाद होगा, समझे, तो फसाद ही खत्म हो जाएंगे दुनिया के अंदर, हमारे घरों पर फसाद ही खत्म हो जाएंगे। इसीलिए ये फसाद की जड़ है ये जुबान, समझे, जो कैंची की तरह चलती रहती है, समझे। तो जिंदगी गुजारने का तरीका यही है, कभी ऐसी बात न करना कि कल को माजरत करनी पड़े। और बसा औकात उजरे गुना बदतर गुना, हम उजर कर ही रहे होते हैं, पहले से ज्यादा मामला खराब हो गए, इसलिए ऐसी बात ही ना करो कल को घर में जाने जंग मारे और परेशानी हो, इसी वजह से झगड़े होते हैं। ये दूसरी नसीहत फरमा दी। तीसरी नसीहत क्या फरमाई, अल्लाह ने जिसको दिया है वो उसी के लिए है, किसी से जिंदगी में कोई उम्मीद न रखना ताकि कल को उम्मीद के बरखिलाफ हो उतरे और तुम्हारे झगड़े, तुम्हारे दिल में उसके लिए बुराई आ जाए, तुम्हारे दिल में उसके लिए परेशानी आ जाए, फिर वही सबब बन जाए, वही लड़ाई झगड़े और फसाद का, इस तरीके से घरों में और माशरे में फसाद हो जाता है, समझे। तो फिर यही तरीका है जिंदगी गुजारने का कि इन तीन चीजों का पूरा ख्याल रखना, अल्लाह सबसे पहले मुझे और उसके बाद आपको और हम सबको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन कीमती नसीहतों पर अमल करने के लिए तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।